दोस्तों नमस्कार। आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, हम आपके लिए नई नई रोचक जानकारी सपनों के बारे में लेकर आते हैं, इसलिए कि आप भी अपने सपनों को देखे गए सपनों का अर्थ आसानी से समझ पाएं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपने स्वप्न में किसी कुत्ते को देखा है तो उसका क्या परिणाम हो सकता है। दोस्तों, स्वप्न में कुत्ता दिखाई दे तो सकारात्मकता माना जाता है, लेकिन कुत्ता विभिन्न अवस्थाओं में दिखता है तो अलग अलग उसके परिणाम होते हैं। भविष्य पुराण के अनुसार स्वप्न में कुत्ता देखना, कुत्ता काटना, रोता हुआ या अन्य अवस्थाओं में देखते हुए अन्य परिणाम दिखाता है। तो दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति सपने में कुत्ता काटते हुए देखता है तो ये बेहद शुभ माना जाता है। दोस्तों, ये बताता है कि जल्द ही आप परेशानी से निकल जाएंगे और अन्य लोगों की आपको सहायता भी मिल जाएगी। दोस्तों, अगर कुत्ता मस्ती करते हुए, खेलते हुए अगर आपको दिखता है तो दोस्तों आप किसी पुराने मित्र से मिलने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, अगर एक साथ में आप बहुत सारे कुत्तों को घूमते खेलते हुए देखते हैं तो ये आपके परिवार के लिए बहुत अच्छा संकेत है एक साथ रहने का। दोस्तों, अगर आपके घर में मनमुटाव चल रहा है तो वो भी अच्छा होगा। लेकिन दोस्तों, अगर सपने में कुत्ता रोता हुआ दिखे तो ये अच्छा नहीं माना जाता, ये अशुभ माना जाता है। इसका अर्थ ये है कि किसी मित्र के साथ कुछ बुरा दुर्घटना हो जाएगा। अगर आपको सपने में कुत्ता बहुत गुस्से में नज़र आता है तो इसका अर्थ ये है कि किसी अपने द्वारा आपको धोखा मिलने वाला है। दोस्तों, किसी के साथ आपका विवाद भी हो सकता है और झगड़ा लड़ाई भी हो सकता है। कुत्ता रोता हुआ देखना अशुभ माना जाता है, काटते हुए शुभ माना जाता है। तो दोस्तों, ये रहा स्वप्न में कुत्ते को देखने का शुभाशुभ परिणाम। लेकिन दोस्तों, ये यात्रा यहीं नहीं रुकेगी, आगे भी चलती रहेगी। आप सभी को मैं नई नई जानकारी सपनों के बारे में देती रहूँगी। लेकिन दोस्तों, अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे हर रोचक जानकारी सपनों के बारे में आप जान सके। तो दोस्तों, आप सभी से तब तक के लिए विदा लेती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।